आज हम बनाने जा रहे हैं बॉस का साउंड मिक्सर। ये एक 8 चैनल का स्टूडियो साउंड मिक्सर है और इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि ये डेड है। डेड मीन्स आवाज़ नहीं आ रही है, नो साउंड का प्रॉब्लम है। तो चलिए हम देखते हैं क्या इशू है इसमें। इसको हमने खोला है और ये जो है इसका रेगुलेटर यूनिट है पावर सप्लाई का, और यहाँ पर इसके वोल्टेजेस लिखे हुए हैं। मैंने इसको देखा है, -15 वोल्ट, +15 वोल्ट और ये +8 वोल्ट। इसमें जो है -15 वोल्ट मिसिंग है। क्यों मिसिंग है इसका हम पता लगाएंगे। यहाँ पर एक जीना डायोड का इस्तेमाल किया गया है। ये जो आप देख रहे हो D2, इस सेक्शन में जीना डायोड का इस्तेमाल किया गया है। ये है वो डायोड, ये शॉर्ट है। पूरी तरीके से शॉर्ट है ये डायोड। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसके अंदर एक दूसरा डायोड बिठा दिया है। ये मैंने जो है, चूँकि यहाँ पे 15 वोल्ट मेंशन किया हुआ है, इसलिए मैंने 15 वोल्ट का लगाया है। डायोड के ऊपर लिखा हुआ है 16.2, तो 16.2 का है नहीं मेरे पास जीना डायोड। और सेकंड जो है, इसके अंदर डायग्राम के हिसाब से अगर हमने इसको सर्च किया तो डायग्राम पे भी दिया हुआ नहीं है, पर मान के चलता हूँ मैं कि 16 वोल्ट। ये है D2 और D2 पे यहाँ पे भी डायग्राम पे कुछ लिखा नहीं है, नॉर्मली लिखा रहता है लेकिन है नहीं। तो चूँकि वोल्टेज है 15 वोल्ट का, तो मैं उस हिसाब से 15 वोल्ट लगा देता हूँ। थोड़ा सा वॉल्यूम अप होने के बाद ये कट ऑफ होता है। लेफ़्ट साइड का कंट्रोल वर्किंग गुड है। राइट साइड के कंट्रोल में कुछ दिक्कत है, जिसकी वजह से ये जो है अपना राइट नहीं चल पा रहा है। इसको हमने पूरी तरीके से फिट कर दिया है। जिन हमारे प्रिय मित्र का है, उनका कहना है कि वो मोनो ही यूज़ करते हैं, एक चैनल भी चल रहा है तो काफ़ी है। तो फ़िलहाल ये डिलीवरी के लिए रेडी है, इसको अभी हम भेजेंगे।